क्या बदलते मौसम की वजह से आपको भी खाँसी जुकाम हो जाता है, बहुत जल्दी हो जाता है? तो डोंट वरी, मेरे पास इसका एक बेस्ट सॉल्यूशन है, दैट इज़ फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स का एलोटर्म। इसमें ना कुछ टैबलेट्स हैं जो कि बनी हैं जिंजर एंड टर्मरिक से, जो हेल्प करती हैं आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में, जो आपको बहुत जल्दी खाँसी-जुकाम से लड़ने में बहुत अधिक हेल्प करती हैं। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम होती है, तो आपको भी ये डेफ़िनेटली यूज़ करनी चाहिए। और अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ऊपर आपको एक नंबर शो हो रहा होगा, मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगी। थैंक यू सो मच।